बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोलर पैनल, सोलर इन्वर्टर और टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज हम सोलर के चूल्हे, सोलर स्टोव के ऊपर बात करेंगे कि उनकी क्या प्राइस है और उनके फ़ीचर के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास एक सोलर स्टोव है, तो इसकी डिटेल में जाएं तो ये 12 वोल्ट का चूल्हा है। इको फ्रेंडली एंड वुड सेविंग है, मतलब ये माहौल दोस्त भी है और इससे आपकी लकड़ियों की बचत भी हो सकती है। मतलब परफेक्ट फॉर होम किचन एंड कैंपिंग, ये होम घर के किचन के लिए बेहतरीन चीज़ है। और अगर आप कहीं बाहर जाते हैं सैर व तफरी के लिए तो साथ इसको ले कर जा सकते हैं। लो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है फॉर एनर्जी, मतलब ये कम से कम जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का जो लोड है इसका कम से कम होता है। इजी टू यूज़ है, मतलब बिल्कुल आसान है। इंडोर घर के अंदर और आउटडोर एक्टिविटी में बिल्कुल इस्तेमाल में ये आसान है। हाई क्वालिटी बिल्ड फॉर लॉन्ग लास्टिंग है, मतलब है क्वालिटी में कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया और ये अच्छा है इस्तेमाल होने में और काफ़ी देर ये चल जाता है। इस चूल्हे की, इस सोलर स्टोव की प्राइस की बात करें तो ये तकरीबन 3500 रुपये का मार्केट में दस्तयाब है। इसके बाद जी जो हमारे पास अगला एक है, ये सोलर बर्नर है, इसको कहेंगे। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल सोलर बर्नर की तरह ये चूल्हा लग भी रहा है। तो ये 1000 वाट का इलेक्ट्रिक स्टोव एंड बर्नर है, जो कि जो आपने जल्दी जिसके ऊपर खाना वगैरह पकाना हो तो उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद जो है ना जी हॉट प्लेट हीट अप, मतलब 2 मिनट के अंदर ये जो है ना हीट इसकी बननी शुरू हो जाती है। नॉन स्टिक कोटिंग फॉर इजी क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस है। ये साफ़ करने में भी बिल्कुल जो है आसान है, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। जो फ़ीचर है ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन है, मतलब है आपको जो जलने वगैरह का आपका जो है हाथ, वो आप इससे नहीं हो सकता। यूनिफॉर्म भी इसके साथ जो हीटिंग होता है वो भी आपको मिल जाता है, जो कि आप पहन कर उसके साथ कुकिंग कर सकते हैं। और ऑटो थर्मोस्टेट है फॉर वेरियस हीटिंग ऑपरेशन है, मतलब ये ऑटोमेटिक ही जो है ना इसमें एक थर्मोस्टेट लगा होता है कि एक जिस टेम्परेचर जिस पे आप सेट करेंगे तो वहाँ पे जाके ये बंद हो जाएगा। आइडियल फॉर लाइट कुकिंग, मतलब हल्की जो है ना कुकिंग के लिए तो ठीक है, लेकिन हेवी कुकिंग आप इसके ऊपर नहीं कर सकते। तो इसकी जो प्राइस है वो तकरीबन 2300 रुपया मार्केट प्राइस है इसकी, इस जो सोलर बर्नर चूल्हा है। तो इसके बाद जी जो नेक्स्ट है, ये भी पोर्टेबल सोलर स्टोव है, इसको हम कहेंगे। तो ये पोर्टेबल जो स्टोव है, ये आउटडोर कुकिंग आप कर सकते हैं विदाउट इलेक्ट्रिसिटी। ये भी माहौल दोस्त है और एनर्जी एफिशिएंट है। और ये मतलब सूरज से शमसी तवानाई के ऊपर चलता है। तो ये आइडियल है जी कैंपिंग वगैरह, हाइकिंग, पिकनिक और आउटडोर एक्टिविटी में के लिए ये बेहतरीन चीज़ है। लाइट वेट भी है, मतलब उठा कर ले कर जाने में इतना वज़न नहीं है, ये ईज़ी आप ले कर जा सकते हैं। सेफ़, सस्टेनेबल है एंड एनवायरमेंटली फ्रेंडली कुकिंग है। तो ये जो इसकी प्राइस है वो तकरीबन 5250 रुपये इसकी जो है ना जी प्राइस है। तो उसके बाद जी मुख्तलिफ़ ब्रांड की कंपनी की सोलर स्टोव की प्राइस के ऊपर बात कर लेते हैं। तो RAF इलेक्ट्रिक स्टोव डबल हार्ट हैंड प्लेट कुकर, इसका जो मॉडल नंबर है R88020B विद यूनिफॉर्म हीटिंग भी आपको ये
इसके साथ मिलता है। ये 2000 वाट का है और 2899 रुपये इसकी मार्केट प्राइस है। उसके बाद जो अगला है RAF इलेक्ट्रिक स्टोव एंड हॉट प्लेट एंड कुकर, ये इसका आगे मॉडल नंबर है R88010B और इसके साथ भी आपको एक हीटिंग यूनिफॉर्म मिलता है। ये 1000 वाट का है और इसकी जो प्राइस है 1699 रुपये। उसके बाद जी गाबा नेशनल GN 143 फ्राइंग पैन इंफ्रारेड कुकर है। ये 15,220 रुपये का मार्केट में दस्तयाब है। वेस्ट पॉइंट WF 282 हार्ड प्लेट, ये 8500 वाट का है और 14,400 रुपये इसकी मार्केट प्राइस है। उसके बाद जी वेस्ट पॉइंट WF 281 हार्ड प्लेट, ये 1000 वाट का है और जो इसकी मार्केट प्राइस है वो 10,000 रुपये है। इसके बाद जी गाबा नेशनल का ये जो है GN 143 इंफ्रारेड कुकर है और इसकी जो मार्केट प्राइस है वो 13,630 रुपये है। उसके बाद गाबा नेशनल का ही GN 261 21 हार्ड प्लेट, और अगर हम इसके वाट की बात करें तो ये 1500 वाट का है और इसकी जो मार्केट प्राइस है वो 10,500 रुपये है। तो ये थे जी आज के सोलर स्टोव मतलब सोलर चूल्हों के ऊपर की एक वीडियो, मॉडल, उनके फ़ीचर और प्राइस के ऊपर। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें।